हेलो गाइस, देखो हमने चेन्नई खाली किया। चेन्नई खाली करके लोडिंग के लिए आया हूँ रानीपेट। ये अपना रामगढ़ पतरातू का माल है। आज तो लोडिंग कंप्लीट नहीं हुआ। कल अंदर घुसे हुए कंपनी में। ये देखिए सारा माल पड़ा हुआ है। ये हमारे टेलर है जिस पे लोडिंग हो रहा है। अभी 2 पीस माल लोड हुआ है। वो देखिए वो हेडर लगा हुआ है, लोडिंग के लिए लेके आ रहा है सामान। ये देखिए पूरा मलवा पड़ा हुआ है लोडिंग वाला। थैंक यू दोस्तों, लाइक करें वीडियो को, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक्स।